गुड मॉर्निंग माई डियर चिल्ड्रेन, वेलकम टू द EVS क्लास। वी आर स्टडिंग अबाउट द प्लांट लाइफ एंड अंडर द प्लांट्स लाइफ वी ऑलरेडी स्टडीड अबाउट फ्लावर्स एंड टुडे वी आर गोइंग टू स्टडी अबाउट फ्रूट्स। सो लेट्स स्टार्ट विद द रिविजन फर्स्ट। वी स्टडीड द डिफरेंट पार्ट्स ऑफ द बॉडी। डाउन वी हैव द रूट्स, देन दिस इज द स्टेम, then we have the branches, on the branches we have leaves, then we have flowers and fruits, and we will start with revision of flowers and then we will study the fruits topic today. So these are some flowers what we studied, and there are some new flowers also: rose, marigold, hibiscus or the shoe flower, pansy, plumeria, tulip, jasmine, dahlia, sunflower, lotus, lily and daisy. And which is the national flower here? That is the lotus. And who is the king of the flower? It is the rose. Now we'll be studying about fruits. So there are so many fruits here, and apart from these fruits there are many many other fruits also. We are going to study all these fruits, but our common Indian fruits, what we see in our day-to-day life. Mango is the king of the flower. Sorry, mango is the king of the fruits. And mango we get in the summer season. We get green mangoes and yellow mangoes. Green mangoes are the raw mangoes. Raw mango matlab kacha mango. And yellow mangoes are the ripe mango, the pakka mangoes. And the green mangoes are used to make pickles. Achar banate mummy? Yes. Then that is made for the whole year. That is the green mango se banta hai wo. Then green mango ka juice banta hai. Uska syrup bana ke rakhte hai. Same yellow mango is very sweet. But the green mango is very sour. वो खट्टा होता है ग्रीन मैंगो, बट येलो मैंगो बहुत ही स्वीट और एकदम टेस्टी होता है। एंड दैट इज़ वाई इट इज़ कॉल्ड द किंग ऑफ द फ्लावर। एंड मैंगोज यू गेट ओनली इन समर सीजन। देन कम्स एप्पल। यू नो एप्पल इज अ वेरी वेरी हेल्दी फ्रूट। Apple you get in different colors. There are red color apples, green apples. But yahan pe green apple kacha nahi hai. It is the apple which is green in color. And the taste of that apple is sour. Thoda sa khatta hota hai and it is very very yummy. And you know there is a saying for the apple. An apple a day keeps the doctor away. Matlab kya? When you eat apple, one apple daily, आप ज़्यादा बीमार नहीं पड़ोगे। यू विल बी हेल्दी बिकॉज एप्पल इज़ अ वेरी वेरी हेल्दी फ्रूट। जब भी कोई बीमार होता है तो उनको एप्पल ही खिलाते हैं। यस और नो? बिकॉज दे वो जल्दी ठीक हो जाए इसलिए। द नेक्स्ट इज बनानाज। बनानाज यू गेट इन येलो कलर एंड इन ग्रीन कलर। यू नो मैंगो और एप्पल दे ग्रो ऑन ट्रीज, बट जो बनाना का ट्री वो ट्री नहीं है, वो बड़ा है बट दैट इज़ नॉट अ ट्री, दैट इज़ अ बिग प्लांट। जैसे स्मॉल प्लांट होता है वैसे बनाना का एक बिग प्लांट होता है। एंड इट ग्रोज इन अ बंच। नाउ यू कैन सी एक बनाना नहीं है, ऑन द प्लांट देर आर मैनी मैनी बनानाज एंड दैट इज द बंच ऑफ द बनाना। एंड वी रिमूव द स्किन ऑफ इट एंड देन वी ईट द बनाना। When you eat mango, see, teacher will show you. When you eat mango, when you cut the mango, usme se sirf ek seed hota hai. And it is a fleshy fruit. Fleshy means, aap uska aise hi juice nahi nikalta, jaise orange and sweet lime mein se juice nikalta hai, pineapple, watermelon mein se mango ka juice nahi nikalta, wo pulp jaisa hota hai. It is thick. And it has only one seed. And when you eat apple, there are few seeds inside. But banana, usme seeds nahi hote.
बनाना में सीड्स नहीं होते. एंड यर ऑल्सो द ग्रीन बनानाज आर रॉ, कच्चा होता है. वी मेक वेजिटेबल, वी मेक वेफर्स फ्रॉम द ग्रीन बनानाज. एंड ग्रीन बनानाज रॉ बनानाज से बहुत वेराइटीज भी बनती है. एंड येल्लो एंड दे आर नॉट स्वीट इन टेस्ट, बट द येल्लो बनानाज आर स्वीट. एंड यू नो, जब भी आपको सर्दी खांसी कफ एंड कोल्ड होता है, यू आर नॉट सपोज टू ईट बनानाज. उससे ज़्यादा सर्दी हो जाती है. देन द नेक्स्ट फ्रूट इज ग्रेप्स. ग्रेप्स ऑल्सो इज अ बंच फ्रूट. एंड ग्रेप इज नॉट अ फ्लैशी फ्रूट. जैसे मैंगो एंड बनाना फ्लैशी है, ये ग्रेप्स फ्लैशी नहीं है. व्हेन यू प्रेस इट, आप जब भी उसको दबाओगे तो उसमें से जूस निकल जाता है. यस. एंड ग्रेप्स यू गेट इन 3 कलर्स, ग्रीन ग्रेप्स, ब्लैक ग्रेप्स एंड रेड ग्रेप्स. एंड ग्रीन ग्रेप्स एंड ब्लैक ग्रेप्स पे सीड्स नहीं होते, बट जब भी आप रेड ग्रेप्स खाते हो उसमें से एक या दो, 1 or 2 सीड्स यू गेट फ्रॉम द रेड ग्रेप्स. एंड जैसे टीचर टोल्ड यू, एप्पल मैंगो दे ग्रो ऑन द ट्रीज, बनाना दे ग्रो ऑन बिग प्लांट्स, सो ग्रेप्स दे ग्रो ऑन क्लाइंबर्स. क्लाइंबर्स क्या है? क्लाइंबर्स आर ऑल्सो टाइप ऑफ प्लांट विच आर वेरी वीक. उसको ऐसा सपोर्ट चाहिए. जैसे ये पूरा ये है ग्रेप का वाइनयार्ड है, तो ये जो वाइट वाइट है ये बैम्बूज है. ये उसके सपोर्ट के लिए रखा है, बिकॉज वो जो स्टेम होता है ग्रेप्स का, दैट इज नॉट वेरी स्ट्रॉन्ग. वो ऐसे खुद से खड़ा नहीं रहता, इट नीड्स सपोर्ट. एंड व्हेन यू गो टू द मार्केट, आप सिंगल सिंगल ग्रेप्स नहीं खरीद सकते, यू गेट इन अ होल बंच. लाइक बनाना एंड ग्रेप्स, दे आर बंच फ्रूट्स. वाटरमेलन, सी व्हेन वी स्टडीड ग्रेप्स, ग्रेप्स दे ग्रो ऑन द क्लाइंबर्स विच आर वेरी वीक स्टेम. सेम वे वाटरमेलन का भी स्टेम बहुत वीक होता है, बट वो क्लाइंबर में नहीं, वो क्रीपर में ग्रो होता है. क्लाइंबर्स आर वॉट दे क्लाइंब, वो बैम्बू का सपोर्ट लेके ग्रो करते हैं, वो ऊपर की तरफ ग्रो करते हैं. एंड क्रीपर्स आर लाइक हाउ स्मॉल चिल्ड्रन क्रॉल ऑन द फ्लोर, सेम वे वो नीचे प्लांट में, नीचे ग्राउंड पे ग्रो करता है. एंड दैट इज अ वाटरमेलन, बिकॉज वाटरमेलन इज वेरी वेरी हैवी. वो इट ग्रोज ऑन द ग्राउंड ओनली. अगर वो ट्री पे उगेगा और ऊपर से हैवी होने के रीजन से वो गिर जाएगा तो इट विल बी वेस्टेड. यस, वो नीचे जाके वो टूट जाएगा. तो इट गॉड ने क्या किया, उसको नीचे ही उगाया है. इट ग्रोज ऑन द ग्राउंड ओनली. एंड यू नो, व्हेन वी कट वाटरमेलन फ्रॉम आउटसाइड इट इज ग्रीन, बट व्हेन वी कट इट इनसाइड इट इज ब्यूटिफुल रेड इन कलर. इट इज वेरी वेरी स्वीट एंड जूसी. वाटरमेलन फ्लैशी नहीं होता लाइक बनाना एंड मैंगो. ये फ्लैशी नहीं होता, इट इज वेरी वेरी जूसी. एंड इट हैज मैनी मैनी सीड्स. ये जो ब्लैक ब्लैक दिख रहा है आपको, वो बहुत सारे सीड्स बीच बीच में आते रहते हैं. यस और नो? वाटरमेलन हैज मैनी मैनी सीड्स. सेम वे पपाया, लाइक सी द सीड्स, कितने सारे सीड्स है. यस और नो? बट पपैया इज अ फ्लैशी फ्रूट, ये जूसी नहीं है. व्हेन यू ईट द पपैया, इट इज अ फ्लैशी फ्रूट. लाइक मैंगो एंड बनाना, पपैया इज ऑल्सो अ फ्लैशी फ्रूट. मैंगो हैड 1 सीड, बट सी वाटरमेलन एंड पपैया, दे हैव मैनी मैनी सीड्स. एंड सेम लाइक बनाना, पपैया ऑल्सो ग्रोज ऑन अ बिग प्लांट. ये ट्री नहीं है, ये प्लांट है, बिग प्लांट. जैसे स्मॉल प्लांट होता है, पपैया इज अ बिग प्लांट. नेक्स्ट इज ऑरेंजेस. वाओ, ऑरेंजेस इज वन ऑफ माय फेवरेट फ्रूट्स. ऑरेंजेस, इट ग्रोज ऑन द ट्री एंड इट इज अ फ्लैश, सॉरी इट इज अ जूसी फ्रूट. व्हेन यू ईट द स्लाइस, ये बहुत सारे, ये पूरा ऑरेंजेस में बहुत सारे स्लाइसेस होते हैं. When you eat the slice, उसमें से 1 or 2 seeds निकलते हैं, but there's a lot of juice inside the oranges.
and oranges are very, very healthy these time in this pandemic. You are supposed to eat oranges because you get a lot of vitamin C from this. Same with sweet limes. There are so many sweet limes on the screen. Sweet lime has a sweet taste and it looks like orange. Usme bhi bahut sare slices hote hai. And orange and sweet lime, they both grow on the trees. And they have few seeds. One seed or many seeds nahi, thode seeds hote hai. Har ek slice mein ek ya do seeds aate hai. Next is pineapple. Pineapple also grows on the ground but uska creeper ya climber nahi hai. It has a big shrub and it is very very thorny. Jab bhi aap pineapple ko touch karoge, it is very very thorny. मतलब काटे जैसा होता है, आपको लग सकता है वो. सेम लीव्स के कॉर्नर्स पे भी बहुत सारे थॉर्न्स होते हैं. इट इज़ वेरी वेरी प्रिकी. एंड बट व्हेन यू कट द पाइनएप्पल एंड व्हेन यू ईट द पाइनएप्पल, इट इज़ वेरी वेरी स्वीट एंड यमी. एंड इट इज़ नॉट अ फ्लैशी फ्रूट. पाइनएप्पल, ऑरेंज, स्वीट लाइम, वाटरमेलन, ये सब जूसी फ्रूट्स है. इनका जूस बनता है. Next is pomegranate. Pomegranate is a seed fruit. It has many many seeds. ये जो सब आप red red देख रहे हो, ये सारे उसके seeds है. It has many seeds. But same watermelon, papaya has many seeds. But हम वो seeds खाते नहीं है. But ये pomegranate है, guava है, ये उनके seeds हम लोग खा जाते हैं. Yes, because it is a seed fruit. And it is very good for your stomach. जब भी आपको stomach upset होता है, you are not good at digestion, पेट में दुखता है, that time अगर आप pomegranate खाएंगे, it will give you a lot of relief. वो आपके लिए बहुत अच्छा है. And छोटे बच्चों को तो pomegranate खाना चाहिए. It will keep their stomach clean. Next is strawberries. Yummy yummy strawberries. As mango आपको सिर्फ summer season में मिलता है, strawberries सिर्फ winter में आती है. जब भी बहुत ठंडी होती है, that time you get the strawberries. And strawberry is a small fruit. Whereas you saw papaya, watermelon, pineapple, they were big big fruits. But as compared to those fruits, strawberry बहुत छोटी होती है. And you get in a small packet. And you know strawberries are sweet and sour in taste. और इसका juice नहीं निकलता. ये fleshy fruit है. It is a fleshy fruit. And strawberry में से कोई seeds भी नहीं निकलते. There are no seeds in the strawberries. Next is jamun. You know jamun is one of a very very healthy fruit. और अगर किसी को diabetes है, if they eat jamun, it is very good for their health. And it is a juicy and a fleshy combination of the fruit. And it has only one seed. And you know jamun, when you बाहर से तो वो थोड़ा blackish दिखता है, but जब भी आप jamun खाओगे, your tongue becomes purple in color. पूरा जो tongue होता है हमारा, वो purple color का हो जाता है. Because jamuns are purple from inside. And उसके seeds भी अब धो के सुखा के उसका पाउडर करेंगे, तो सीड्स का पाउडर भी बहुत हेल्पफुल है फॉर डायबिटिक पेशेंट्स. जामुन. चेरीज. वाओ, चेरीज इज माय फेवरेट फ्रूट. चेरीज आर ब्राइट रेड इन कलर. दे आर वेरी वेरी स्मॉल लाइक ग्रेप्स एंड दे कम इन अ बॉक्स. बहुत सारी चेरीज आती है एक साथ में. एंड चेरीज हैव ओनली वन सीड. Now after studying all these fruits, thank you so much my dear children. You are going to stay home and stay safe. Teacher misses you a lot. And your home assignment for today is, you are going to write down all these fruits name in your EVS sketchbook. Like this. You are going to write down all the fruits. Your date is 9th of September 2020, Wednesday. Fruits. On the line ruled side, you are going to write down all the fruits.
एंड ऑन द प्लेन साइड यू आर गोइंग टू ड्रॉ द फ्रूट्स. कुछ थोड़े से भी फ्रूट्स ड्रॉ करेंगे चलेगा. देयर आर सो मेनी फ्रूट्स ओवर हियर. एंड राइट इट नाइसली, ड्रॉ द फ्रूट्स. अगर आपको फ्रूट्स ड्रॉ नहीं करना आता, एप्पल तो आता ही है, मैंगो भी आता है, अगर ये भी नहीं आता देन यू आर गोइंग टू स्टिक पिक्चर्स ओवर हियर. ओके, अगर आप सारे के सारे फ्रूट्स ड्रॉ करेंगे इट विल बी वेरी गुड. ड्रॉ द फ्रूट्स, कलर देम नाइसली एंड सेंड इट टू मी. ओके, सो थैंक यू माई डियर चिल्ड्रेन. स्टे होम एंड स्टे सेफ. टीचर मिसेस यू अ लॉट. बाय बाय.